आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप मैसेज आता है तो व्हाट्सएप मैसेज आने पर साउंड या फिर आवाज़ नहीं आती है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए व्हाट्सएप से बाहर आइए। अब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद नीचे आ जाइए और नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। हमारे फ़ोन में जैसे कि मैनेज ऐप्स आ रहा है तो आप इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आ जाइए। तो नीचे आने पर आएगा ये व्हाट्सएप। तो यहाँ पे ये जो व्हाट्सएप आएगा इस तरीके से, इस पे आप क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा पेज आएगा। अब यहाँ पे आने के बाद नीचे आएगा ये नोटिफिकेशंस, तो इस पे क्लिक करिए। ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। तो अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। अब इसे ऑन करने के बाद नीचे ये जो नोटिफिकेशन आ रहे हैं ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। तो ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करने के बाद आप बैक आइए और बैक आने के बाद अब ऊपर सेटिंग में आइए। सेटिंग में ऊपर आएगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन, तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आइए। नीचे आकर आएगा ये साइलेंट मोड। तो अगर आपका ये साइलेंट मोड ऑन है तो इसे बंद करिए और इसके नीचे आएगा ये DND डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर क्लिक करिए। अगर आपका ये DND मोड ऑन है तो इसे बंद करिए। अब ये बंद करने के बाद बैक आ जाइए। अब आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन करिए। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद ऊपर राइट में इन 3 डॉट पे क्लिक करिए। 3 डॉट पे क्लिक करके नीचे ये जो सेटिंग्स आएगा इस पे क्लिक करिए। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आएगा नीचे ये नोटिफिकेशंस, तो नोटिफिकेशंस पे आप क्लिक करिए। नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऊपर राइट में ये 3 डॉट आ रहे हैं, तो आप इन 3 डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा ये रीसेट सेटिंग्स या फिर रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स, तो रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा नीचे रीसेट, तो रीसेट पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर व्हाट्सएप से कुछ डिलीट नहीं होता है। तो ये रीसेट करने के बाद बैक आ जाइए। अब उसके बाद चेक करिए व्हाट्सएप पर मैसेज आता है तो आपके फ़ोन में साउंड आ रहा है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।